अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर काजी अंसर अली और आपको पता है कि खांसी के ऊपर हम सीरीज़ कर रहे हैं, खांसी की रेमेडीज़ डिस्कस कर रहे हैं। सर्दियों का मौसम है और कफ़ जो है वो आजकल की बीमारी बड़ी ज़्यादा हो रही है। तो आज की जो रेमेडी है वो आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम के अंदर क्या होता है कि सर्दी बहुत लगती है, सर गर्म रहता है, पाँव ठंडे रहते हैं और प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, मगर पानी ज़्यादा पिया नहीं जाता, घूँट-घूँट करके पानी पीना पड़ता है। और रात के टाइम सारे मसले ज़्यादा होते हैं। रात को लेटने से सीधा सांस रुकता है। अस्थमा जिनको है, अस्थमा की बहुत बड़ी रेमेडी है आर्सेनिक एल्बम। अस्थमा चलते हुए कमज़ोरी, सांस फूलना और साथ में खांसी, खांसी करने की भी हिम्मत नहीं होती। इस तरह गला खुश्क होता है कि खांसी करते हुए भी कमज़ोरी महसूस होती है। तो आर्सेनिक एल्बम को 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में आप ले सकते हैं रोज़ाना रात को 10 ड्रॉप्स। तो आपकी खांसी, सांस के मसले, चेस्ट इन्फेक्शन और वीकनेस ये तमाम ठीक हो जाएगा और रात को जो मसले होते हैं वो भी ठीक हो जाएंगे। ठीक, वीडियो को लाइक